वजीर अज़म नरेंद्र मोदी का मुस्लिम माशरे के तल्ल के मुतालिक एक शर्मनाक वहम कि सबसे ख़राब में सबसे अच्छा को नशर किया जाता रहा है इसके मुखालफ किसी भी नज़रिए को नफ़रत और हकारत के साथ नकार दिया जाता है हालांकि मोदी ने अपने 20 साल सियासी सफर में मुस्लिम माशरे को सिर्फ टोकन नहीं हकीकत में नफा पहुँचाया है हाँ उनका तरीका गैर रिवायती है लेकिन उन्होंने इस मुआरे के फ़लाह के लिए हर मौके पर काम किया है चाहे वो तीन तलाक को मनसूख करना या औरतों को बगैर महरम के हज पर जाना हो गुजरात के वजीर आला रहते हुए उन्होंने मुसलमानों की अक्सरीत के ज़िले कच्छ और भरूच को तरक्की की राह पर ले आए जो कांग्रेस की हुकूमत में बदहाली और बदनवानी का शिकार थे इस तरह उन्होंने अहमदाबाद की शाही मस्जिद और अजमेर दरगाह को बेहतर करने के लिए तमाम ज़रूरी इकदाम उठाए ये ज़रूर है कि नरेंद्र मोदी से नफरत करना एक आम मामूल बन गया है मैं पूछता हूँ आखिर कब तक दौर हाजिर का नौजवान मुसलमान वोट बैंक और ज़ाती मफाद की सियासत से ऊब चुका है वह तरक्की और कामयाबी के मौके चाहता है नरेंद्र मोदी ने नए हिंदुस्तान की इब्तदा कर दी है अब हम मुसलमानों पर है कि उनका साथ देना और अपने वतन अजीज के बेहतर मुस्कबिल के लिए ताउन करना